मैंने एक दिन बहुत देखा कि हमारे बाहर बहुत ये थ्रेट आ रही है कि नॉर्दर्न इंडिया में बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है। हमारे सरकार कह रही है, एनडीए में कह रही है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस कह रही है, और सब कह रहे हैं। मैं हरियाणवी में एक बात कहना चाहूँगा, हरियाणा से जुड़ा हूँ। हरियाणा में कहते हैं ताऊ ताऊ तेरी खाट तेरे बिलाऊ। ताऊ ने मारेगा पंजा और ताऊ बजेगा गंजा। सब जानते ही होंगे, थोड़ा बहुत हंस लीजिए आप लोग। इसका मतलब क्या है कि हमारे ऊपर, हमारी खाट के नीचे, हमारी चारपाई के नीचे इतना बड़ा खतरा है, वो कब आपको निगल जाएगा आपको मालूम नहीं है। हम उसके लिए कितना तैयार हैं। तो मैंने बहुत सर्च किया, मैंने अर्थक्वेक पे सर्च किया कि हम लोग अर्ली वार्निंग पे क्या कर रहे हैं। फ्लड की वार्निंग हमारे पास अच्छी है, साइक्लोन की वार्निंग है, जितनी भी अर्ली वार्निंग है उसके लिए हमें सफिशिएंट टाइम मिलता है। लेकिन अर्थक्वेक ऐसी चीज है जिसमें जो अर्ली वार्निंग मिलती है सिर्फ सेकेंड्स की मिलती है, और उसमें हमारे देश में क्या काम हो रहा है वो मैंने एक्सप्लोर किया। पार्लियामेंट में मैंने बहस को देखा, डिस्कशन में देखा। पार्लियामेंट में सिर्फ एक आईआईटी रुड़की के प्रोजेक्ट की बात होती है कि आईआईटी रुड़की एक ऐसा सिस्टम डेवलप कर रही है उत्तराखंड में, इसके अलावा उनके पास भी कुछ कहने के लिए नहीं है। हमारे पास देश में अगर अर्थक्वेक आ जाए तो उसकी अर्ली वार्निंग और हम अपने लोगों को कैसे बचा पाएं, इसके लिए कोई ऑप्शंस नहीं है। मैंने फिर और रिसर्च किया, मैंने देखा कि वर्ल्ड में 4 टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती है इस टाइप। हम लोग रीजनल अर्थक्वेक वार्निंग सिस्टम पे काम कर रहे हैं, आईआईटी जो रुड़की जो काम कर रही है। मैं उत्तराखंड गया लास्ट ईयर, मैंने ऑफिसर से पूछा, आईआईटी रुड़की विजिट किया और समझ में ही आया निचोड़ देसी आदमी के तौर पे, भाई ये जो आईआईटी रुड़की जिस सिस्टम पे काम कर रही है इसको उत्तराखंड को तो कोई फायदा नहीं होने वाला। उस सिस्टम से दिल्ली को फायदा हो सकता है, अमृतसर को फायदा हो सकता है, चंडीगढ़ को फायदा हो सकता है, लखनऊ को फायदा हो सकता है, लेकिन उत्तराखंड को नहीं हो सकता, क्योंकि उस सिस्टम को अर्ली वार्निंग रिलीज करने के लिए 10 से 15 सेकंड लगेंगे, और 10 से 15 सेकंड में पूरा उत्तराखंड हिल जाएगा, खत्म हो जाएगा। उसके बाद उत्तराखंड सत्ते में है। मैंने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी कि प्रधानमंत्री जी, मुझे एक बड़ी सौभाग्य है उनसे मिलने का, जब वो प्रधानमंत्री नहीं मिले थे, तो मैंने उनको चिट्ठी लिखी, प्रधानमंत्री जी आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप एनडीएमए के चेयरमैन भी हैं, और लाखों लोगों के मरने का खतरा है, तो हमारा देश, हमारी सरकार क्या कर रही है। मैं बधाई देना चाहूंगा प्रधानमंत्री जी, उन्होंने तुरंत एक्शन लिया और एक सेकंड अल्टरनेट टेक्नोलॉजी पे काम करना शुरू हुआ। और मुझे खुशी है कि आज जिस टेक्नोलॉजी को मैंने आइडेंटिफाई किया उसको हरियाणा सरकार ने मान्यता दी, और भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने मंत्रालय देते हुए अपने इंडियन रेफरेंस को प्रोक्योर करके अपनी यूनिट्स पे लगाने जा रही है पूरे देश में। और तेलंगाना गवर्नमेंट ने भी डिसीजन ले लिया है कि इसको हर क्रिटिकल इंस्टॉलेशन पे इसको लगा दिया जाए। अर्थक्वेक बेसिकली क्या है, थोड़ा सा मैं एक भूमिका आपके सामने बताई। हम लोग अर्थक्वेक को अर्थक्वेक के नाम से जानते हैं, मुझे भी इसको समझने में थोड़ा सा समय लगा। जब अर्थक्वेक होता है तो 2 टाइप की वेव इकट्ठी पैदा होती है, प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव। प्राइमरी वेव्स वो वेव्स हैं जो हमारे जानवर फील करते हैं, हम लोग जैसे कहते हैं, और सेकेंडरी वो वेव्स हैं जो हम लोग फील करते हैं। हमारे देश में अभी सेकेंडरी सिस्टम पे, सेकेंडरी वेव्स पे ही काम होता है, चाहे हमारे न्यूक्लियर पावर स्टेशन हैं। हम लोग वेव्स की रिकॉर्डिंग तो देख रहे हैं कि हाँ वेव्स आ रही हैं, पर वो कितनी इंटेंसिटी की आ रही है, कितने मैग्नीट्यूड का आता है, वी डोंट नो। आई विल टेल यू नाउ, आई विल टेल यू इन माय दिस प्रेजेंटेशन। हमें नहीं मालूम है। आप लोग गैस सेक्टर के, ऑयल सेक्टर के, केमिकल सेक्टर के बहुत बुद्धिजीवी लोग यहाँ बैठे हैं, वहां इसकी सबसे ज्यादा नेसेसिटी है। लेकिन आप लोग किस तरह उस अर्थक्वेक से बचने के लिए क्या मेथोडोलॉजी, क्या टेक्नोलॉजी आप अडॉप्ट कर चुके हैं, मैं इसके बारे में ज्यादा नहीं जानता। लेकिन हाँ, मुझे सीएमडी इंडियन ऑयल से मिलने का मौका मिला, सीएमडी ऑयल इंडिया से मिलने का मौका मिला। सीएमडी इंडियन ऑयल ने तो सिर्फ ये कहा कि हमारे पिछले 100 साल में, 150 साल में हमारे रिफाइनरीज में कोई इफेक्ट इसका नहीं पड़ा।
तो क्या हम लोग वेट करेंगे कि हमारी रिफाइनरीज पे इसका इफेक्ट पड़े? हम लोग कोलैप्स होने के बाद क्यों सोचते हैं, डिजास्टर के बाद क्यों सोचते हैं, डिजास्टर से पहले क्यों नहीं सोचते? हमारे लाखों करोड़ों रुपए हमारा लगा हुआ है, हमारी इन्वेस्टमेंट पब्लिक की लगी हुई है, हम लोग इतने प्रिपेयर क्यों नहीं होते अगर थोड़ा कंट्रीब्यूट करके उस डिजास्टर से बचा सके? आज एक हमारे यहाँ अभी लास्ट वीक में सोनीपत से 3 एपिक सेंटर, 3 अर्थक्वेक बने छोटे छोटे। 2 दिन पहले इजराइल में 3.5 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया, तो वहां की मिलिट्री क्या, सरकार क्या, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी क्या, सबने इमरजेंसी मीटिंग करके एक्शन लेना शुरू कर दिया कि उनको क्या करना है। और हमारे सोनीपत में एनसीआर रीजन में 3 अर्थक्वेक अभी आए हैं लास्ट वीक में, अभी सब सो गए, दे आर वेटिंग कि किस दिन बड़ा अर्थक्वेक आए, 10-20 हजार लोग मरे और वो एक्स ग्रेसिया ग्रांट रिलीज कर सके। दिस इज अ वेरी सीरियस इशू। और मैं उस पॉलिटिकल सिस्टम को छोड़ के आप लोगों की जमात में आया हूं और मैं उसमें जाना भी नहीं चाहता। आई विल फाइट फॉर मैग्नीट्यूड 4 अर्थक्वेक 20 TNT एक्सप्लोसिव्स की एनर्जी रिलीज करता है और हर मैग्नीट्यूड 32 टाइम्स इंक्रीज कर देता है। 9 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक 25,000 न्यूक्लियर पावर बम्स की एनर्जी रिलीज करता है। और आपकी सरकार, हम लोग कह रहे हैं, भारत सरकार कह रही है कि 8 और 8 से ऊपर का मैग्नीट्यूड कभी भी आ सकता है दिल्ली में। तो क्या जो हमारे रूल बना रहे हैं, क्या उनके बच्चे नहीं मरेंगे? दुनिया तो मरेगी जिस दिन हमारे ऑफिसर ये सोच लेंगे कि कल हमारे भी बच्चे इसमें आ सकते हैं, तो उतना सीरियसली उस पर काम कर सकेंगे। मैंने जब पहली बार हरियाणा सेक्रेटरीट में इस टेक्नोलॉजी को लगाया तो मीडिया ने मुझे पकड़ लिया, अरे गोयल साहब यहां लगा दिया, जनता का क्या होगा? ऑफिसर्स को तो आपने लगा दिया, सरकार को लगा दिया, जनता का क्या होगा? तो मैंने उनको सिर्फ एक ही बात कही, भैया जनता और बीच के बीच में ये ब्यूरोक्रेसी और जो सिस्टम हमारा है यही आपको रेस्क्यू रिलीफ देने वाला है। इसलिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स हैं, इनकी बिल्डिंग में अर्ली वार्निंग सिस्टम लगे होने चाहिए ताकि ये सिक्योर होंगे तो आपको सिक्योर कर सकें। कोई मीडिया नेगेटिव नहीं है, कोई नेगेटिव नहीं हुआ। जब से मैं इस मिशन को पकड़ा है पिछले 2.5-3 साल में, मैं शुक्रिया करता हूँ इंडियन मीडिया का, इन्होंने पूरी अच्छी तरह इस मिशन का साथ दिया है। और बात बड़ी खुशी से कह रहा हूँ कि आज जब से गृह मंत्रालय ने इसको प्रोक्योर किया है, एनडीआरएफ ने इसको प्रोक्योर किया है, ये मेरी पहली प्रेजेंटेशन आपके सामने है। आप ये देखें, थोड़ा सा पहले हमारी अर्थ ऐसे थी, जब कहते हैं कि इंडिया का जो क्रिएशन हुआ और हिमालय का जो क्रिएशन हुआ, इस कंप्रेशन से हिमालय का क्रिएशन हुआ और इसी प्रेशर से ऐसा कहा जाता है कि इस देश में जितने हिल्स हैं, माउंटेन्स हैं, लेक्स हैं, रिवर्स हैं, वहाँ आपको फॉल्ट लाइंस मिलेंगी। हम आज भी अपने देश में साइस्मिक जोनिंग के हिसाब से जानते हैं और ये कहते हैं कि हमारा एरिया तो इस साइस्मिक जोन में नहीं आता। तो मैं उनसे पूछता हूँ, भैया फिर लातूर कैसे हुआ? लातूर जब हुआ वो साइस्मिक जोन 1 में था और उसके बाद हमारे जनाब सरकार ने साइस्मिक जोन को इंडिया के मैप से ही खत्म कर दिया, लेकिन मर गए लोग जो मर गए। इसलिए हमें साइस्मिक जोनिंग के हिसाब को छोड़ के हमें अपनी प्रिपेयरनेस के हिसाब से चलना होगा। मैं बहुत जल्दी अब इसको कंक्लूड करूंगा। ये जो इंडियन प्लेट है, ये बहुत शॉर्ट में जस्ट एक थ्योरी बनाने के लिए मैं दिखा रहा हूँ। ये हिमालय यूरेशिया प्लेट को 46 mm हर साल पीछे धका रही है, जिससे हमारे यहाँ अर्थक्वेक बहुत फ्रीक्वेंटली अब और आने लगेंगे क्योंकि बहुत प्रेशर बिल्डअप हो गया है। आप देखें पिछले 150 साल में इस एरिया में 6 से ज्यादा मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक आएंगे। ये जबलपुर है, गुजरात है, कोयना है एंड लातूर है। अभी जो हम लोग देख रहे हैं कि बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है, बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है। इसको सेंट्रल सेस्मिक गैप बोलते हैं। ये लास्ट अर्थक्वेक 1803 में आया, करीबन 215 साल से ऊपर हो गए।
यहाँ बहुत स्ट्रेस बिल्डअप हो गया। कश्मीर में भी एक ऐसी जगह है, नॉर्थ ईस्ट में भी एक ऐसी जगह है, लेकिन दिल्ली को जो इम्पैक्ट करेगा वो ये करने वाला है, ऐसा हमारे साइंटिस्ट मानते हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ, यहाँ से हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारे दिल्ली एनसीआर के चारों तरफ मुरादाबाद फॉल्ट लाइन्स है, सोना फॉल्ट लाइन है, देयर आर सो मेनी फॉल्ट लाइन्स, और साइस्मिक एक्टिविटी पिछले कुछ साल 2 साल में कुछ ज़्यादा बढ़ गई है। और लोग मुझे कहते हैं गोयल साहब जब से इस भूकंप वाले काम में लगे रोज धक्के ला रहे हो आप। लेकिन खतरा वो है कि कितना हम लोगों में साइस्मिक एक्टिविटी बढ़ रही है और हम लोगों को इसके लिए प्रिपेयर हो जाए। हम लोग अर्थक्वेक को मैग्नीट्यूड के हिसाब से जानते हैं। अर्थक्वेक का अगर मैग्नीट्यूड अफगानिस्तान में अर्थक्वेक का सेंटर है और वहाँ मैग्नीट्यूड 7 है और शेकिंग दिल्ली में भी हुई है तो मैग्नीट्यूड यहाँ भी 7 काउंट होगा। लेकिन इंटेंसिटी वहाँ 8-9 हो सकती है, यहाँ आते आते इंटेंसिटी कम हो जाएगी। तो हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो मैग्नीट्यूड पे काम नहीं करती, वो इंटेंसिटी पे काम करती है। और वो ये देखती है जैसे ही अर्थक्वेक की प्राइमरी वेव उसको टच करेगी वो देखेगा कि अर्थक्वेक की इंटेंसिटी इस पर्टिकुलर प्लेस पे कितनी आ रही है। अगर इंटेंसिटी 5 + 6 तो 6 के बाद का अर्थक्वेक खतरनाक होता है, यू टेक ऑटोमेटिक एक्शंस। आप अर्थक्वेक की बात से आप करें, अगर कोई खतरनाक अर्थक्वेक है वो स्टेट की इकोनॉमी के साथ साथ पूरे देश की जीडीपी को इफेक्ट करता है। ये मैंने भुज अर्थक्वेक का एक हल्का सा डाटा आपको दिया है, इससे पूरे हमारे देश की जीडीपी पे 1% का इफेक्ट पड़ा था। गुजरात की जो स्टेट इकोनॉमी थी 40% कोलैप्स हो गई थी, और जहां तक लिटरेसी रेट है जो उस स्टेट का जो उस समय बहुत लीड कर रहा था, साउथ इंडिया में सबसे डाउन पे आ गया। और जो इकोनॉमिक जो तबाही, जो रेवेन्यू का लॉस हुआ वो अलग है। आप इस टाइप की टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करके एटलीस्ट जो ये लॉस हो रहा है इससे जल्दी रिकवर कर सकते हो, आप इसको मिनिमाइज कर सकते हो। आप इसको पूरा कंट्रोल नहीं कर सकते बट यू कैन कंट्रोल इट। अब आपको जो मैं दिखाने जा रहा हूं, आज हमारे यहाँ जो इंडिया में टेक्नोलॉजीज हैं, तो हमारे सेंसर्स है, साइस्मोग्राफ्स है, आईएमडी है, सब है। हम सब ये रिकॉर्ड कर लेते हैं कि वेव आ रही है, हमें ये नहीं मालूम कितना अर्थक्वेक आने वाला है, क्या इंटेंसिटी है। ये सेकेंडरी वेव आ गई। जब दिल्ली मेट्रो अफगानिस्तान से अर्थक्वेक आया तो दिल्ली मेट्रो ने क्लेम किया बहुत बड़ा कि वी स्टॉप द मेट्रो इन रियल टाइम्स। मैंने एनडीएमए की मीटिंग में चैलेंज किया, सीएसआर के लोग अवेलेबल थे कि जनाब आप अपना डाटा देखिए। उन्होंने अगर मेट्रो को अर्थक्वेक के बाद रोका, एडमिटेड, तो उसका क्या फायदा है। हमें जो अर्ली वार्निंग सिस्टम लगाने हैं वो पहले रोकने के लिए लगाए। उन्होंने इतना सेकंड्स का डाटा मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी की साइट पे डाला, मैंने स्टडी किया, उतनी देर में वेव दिल्ली पहुंच ही नहीं सकती थी, वो रोका देगी। उन्होंने माना उस बात को। तो आज हमारे यहाँ जो सिस्टम है, यहाँ जैसे वेव्स आती है एक सर्टेन थ्रेशोल्ड लेवल को उन्होंने प्रोग्राम किया हुआ है, लेकिन उस थ्रेशोल्ड लेवल पे भी उनको नहीं पता कितनी इंटेंसिटी आ रही है, कितना मैग्नीट्यूड आ रहा है। थ्रेशोल्ड लेवल टच किया, ट्रिगर कर गया। उसके बाद अगर माइल्ड अर्थक्वेक है तो हम उसको फॉल्स अलार्म कहेंगे। और लेकिन हमारे अफसर कहते हैं अरे सर रुक तो गया, बढ़िया है, क्योंकि यहाँ अर्थक्वेक फ्रीक्वेंटली नहीं है, उनकी बात भी जायज है। लेकिन इन केस हमारे फॉल्स अलार्मिंग से पैनिक क्यों होता है। कल आज मेट्रो के लोग हमें बहुत कोऑपरेट करते हैं कि ओह अर्थक्वेक है, चलो ठीक है, 4 बारी होगा, 5 दफा होगा, 6 दफा होगा, फिर कहेंगे यार पिछली बार तो ऐसा हुआ था, छोड़ो आराम से बैठो, आराम से क्या करना है। हम लोग लीनियंट। सो वी हैव टू बी परफेक्ट इन रिलीजिंग वार्निंग, दैट इज इंपॉर्टेंट। सब जो रीजनल अर्थक्वेक वार्निंग की मैंने बात की कि 10 से 12 सेकंड क्यों लेता है, मैं बस जल्दी इसको कंक्लूड करूंगा। ये अर्थक्वेक यहाँ से एपिक सेंटर बना, ये देखिए सेंसर्स सेंस करके कंट्रोल रूम को भेजते हैं, कंट्रोल रूम से फिर आगे वार्निंग डिस्ट्रीब्यूट होती है डिफरेंट लोकेशंस पे। इस सिस्टम से दिल्ली को 70 सेकंड पहले वार्निंग मिल सकती है मैक्सिमम। लेकिन
इस प्रोसेस में इनको 8 से 12 सेकंड लग जाते हैं कैलकुलेशन करने में। तो मैंने कहा ये दूर के सिटीज के लिए वार्निंग सिस्टम बहुत बढ़िया है, लेकिन जहाँ एपिक सेंटर है उसके नज़दीक इसका कोई फायदा नहीं है। और बाकायदा IIT रुड़की ने रिटर्न में उत्तराखंड गवर्नमेंट को दिया है कि मेरा सिस्टम 7 किलोमीटर के एरिया में ब्लैंक जोन है, तो 60 किलोमीटर का एरिया खत्म हो जाएगा। वी हैव द ओनली अदर ऑप्शन ऑन साइट सिस्टम। ऑन साइट सिस्टम का ये आपका फॉर्मूला है, आप देखिए। एपिक सेंटर हुआ, सॉरी ये विजुअल हो जाता है। ये ऑन साइट सिस्टम इन सिटीज में लगे हुए हैं। ये डायरेक्ट जो वेव्स क्रिएट होती है सिटीज में पहुंचती है, वहां पे जो इंस्टॉल सिस्टम है ऑन साइट सिस्टम, वो पी वेव पे कैलकुलेशन करते हैं कि अर्थक्वेक की इंटेंसिटी कितनी आ रही है, वो मैग्नीट्यूड पे नहीं जा रही। तो उस पर्टिकुलर रीजन में जो इंटेंसिटी होगी उस हिसाब से वो उसको ट्रिगर करेंगे और जो सेफ्टी मेजर्स लेना होगा। मैंने आपको बताया कि हमने चमोली अर्थक्वेक पे स्टडी किया, मैं जस्ट आपकी नॉलेज के लिए बहुत जरूरी है इसलिए बता रहा हूँ। चमोली का दिल्ली से एरिया डिस्टेंस 281 किलोमीटर था, उत्तरकाशी 21 किलोमीटर और देहरादून 81 किलोमीटर। उत्तरकाशी में पी वेव 4 सेकंड में पहुंच गई। अनिल कुमार जी भी NIDM से यहाँ बैठे हैं, प्रिविलेज है उनके सामने बता पा रहा हूँ। देहरादून से 14 सेकंड में पी वेव पहुंच गई और दिल्ली में 43 सेकंड में। अगर वो ऑन साइड रीजनल सिस्टम यहाँ पे तो ये दोनों जगह बेकार है, तो उत्तरकाशी और देहरादून तो तबाह हो गए। एंड वी हैव वेरी लेस टाइम फॉर दिल्ली। दिल्ली में फिर भी हमारे पास टाइम है पी वेव पहुंचे। उत्तरकाशी में 6 सेकंड में सेकेंडरी वेव पहुंच गई, यहाँ पे रीजनल सिस्टम कोई काम नहीं करेगा। देहरादून में 23 सेकंड में पहुंचेगी तो वहां पर बहुत कम टाइम मिलेगा। दिल्ली को 80 सेकंड्स की अर्ली वार्निंग सेकेंडरी वेव की मिल सकती है, लेकिन कैलकुलेशन टाइम को अगर लगाएं तो रीजनल से हम लोग 70 सेकंड पहले दिल्ली को वार्निंग दे सकते हैं, और ऑन साइट सिस्टम है तो ये करीबन 38 सेकंड्स पहले। अब हम लोग ये भी कहते हैं कि सेकंड्स में क्या होगा, हमें तो घंटे चाहिए। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, मुझे जब शुरू में आया तो ये बहुत बढ़िया, सेकंड्स में क्या होगा। मैंने उनको कहा कि अगर ऑन साइट सिस्टम आपकी बिल्डिंग में, आप यहाँ भी बैठे हैं अभी, आप लिख लीजिए, और अर्थक्वेक आ गया, पहले तो आप शेकिंग आएगी, प्राइमरी वेव का आपको मालूम ही नहीं है। शेकिंग आएगी तो आप भाई साहब से पूछेंगे अर्थक्वेक है क्या, फिर इनसे पूछेंगे है, तब तक ओह शेकिंग बढ़ गई, नाउ यू वांट टू रश, यू वांट टू रन। अगर इंटेंसिटी ज्यादा होगी आप यहाँ से चल भी नहीं सकते, इस गेट तक नहीं पहुंच सकते। अगर ऑन साइट सिस्टम इस बिल्डिंग में है और आपको पी वेव का अलार्म मिलता है, तो नो व्हाट अर्थक्वेक इज कमिंग, व्हाट इंटेंसिटी इज कमिंग, यू कैन इमीडिएटली रश एंड यू वुड रिसीव पोजीशंस। और ये जो सोचने का 15-20 सेकंड का आपका टाइम है ना, एक तो वो बचा देगा। एक जो अर्ली वार्निंग आपको मिलती है वो भी मिलेगा, अगर बिल्डिंग गिरती भी है तो उसको भी गिरने में टाइम लगेगा। सो देयर लॉट ऑफ टाइम, यू कैन सेव योरसेल्व्स। इस हिसाब से कहा तो 1 सेकंड में वार्निंग का क्या मैं पर्पस बता रहा हूँ। सिन्हा साहब आपने जो मेरा प्रेजेंटेशन किया है बिहार डिजास्टर में, 1 सेकंड के क्यों इंपॉर्टेंस है। मैंने कहा इस बिल्डिंग कोलैप्स हो गई, आप लोग गिर गए, सब लोग दब गए बिल्डिंग में और बिल्डिंग ने आग पकड़ ली। तो जो मरना है बिल्डिंग कोलैप्स होने से मर जाएंगे, हम नहीं कुछ कर सकते, लेकिन जो मलबे में दब गए हैं अगर बिल्डिंग ने आग पकड़ ली तो तंदूर की तरह भुन जाएंगे। और ये सिस्टम वहां पे है तो बिजली पानी गैस सबको बंद कर चुका होगा। उस केस में आपको कम से कम फायर बिल्डिंग में नहीं लगेगी और आपके लोगों को रेस्क्यू रिलीफ बचा सकते हैं। दैट मैक्सिमम वी कैन डू इन 1 सेकंड। दिस इज हाउ द पी सिस्टम एंड माई सिस्टम वर्क्स, जस्ट टू डू। बहुत जल्दी कंक्लूड कर दूंगा। Yeah, this is my master detector. This is the technology which I am just explaining, which I have now with the government of India. This is a building, for example.
Based on our system in the concrete pillar on the basement or first floor, then indoor alarms and the shut-off alarms. This is a city. This is public soil installed. Then we kept us outside the city. ये भूकंप की फॉल्ट लाइन, यहाँ केंद्र बना अर्थक्वेक का। आप ये देखें, ये अर्थक्वेक हुआ, येलो इज पी वेव, रेड इज सेकेंडरी वेव। प्राइमरी वेव की स्पीड 6 से 8 किलोमीटर पर सेकंड होती है और सेकेंडरी वेव 3 to 5 किलोमीटर पर सेकंड। जितना डिस्टेंस ज्यादा होगा एपिक सेंटर का, आपको अर्ली वार्निंग ज्यादा मिलेगी और नजदीक होगा तो अर्ली वार्निंग कम मिलेगी। हम लोगों ने अब तक इंडोनेशिया और चिली के अर्थक्वेक में 30 सेकंड पहले वार्निंग दी है सेकेंडरी वेव आने से पहले। दिस इज ऑन रिकॉर्ड। ये पीवेव जैसे सिटी में पहुंचेगा, इंटेंसिटी 6+ जाएगी तो दिस पब्लिक अलॉट बी गिव अ सायरन एंड आवर वार्निंग टाइम स्टार्ट्स हियर। ग्राउंड फर्स्ट के लोग बाहर आ सकते हैं और ऊपर वाले ऊपर से पोजीशन ले सकते हैं, वो ऑलरेडी डिफाइन होता है अवेयरनेस प्रोग्राम। यहाँ से लेके अब तक हमने 30 सेकंड पहले इंडोनेशिया चिली में दिया है और अगर हम मेन शेड्यूल की बात करें तो हमारा 55 से 60 सेकंड प्रायर वार्निंग है। चिली के एक स्कूल के अंदर, आप चूंकि सीट्स वाले यहाँ बैठे थे, 600 स्कूल के बच्चे थे जो स्कूल्स में आप लोग काम करते हैं, वहाँ ये अर्ली वार्निंग चिली में लगा हुआ था सेंटिग्रो में हमारा। 30 सेकंड पहले वो वार्निंग मिली, 500 बच्चों की जान बची। हमारे बच्चों में, हमारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में ये बहुत जरूरी है क्योंकि वो हमारा फ्यूचर है। 1 सेकंड्स में आपके जैसे गैस एंड ऑयल के प्रोजेक्ट्स हैं, 1 सेकंड्स में क्या हो सकता है? इसमें हाइड्रो डैम्स हैं, आपके इंडस्ट्रीज हैं, आपकी बहुत डेंजरस गैसेस हैं, अमोनिया है, उनका शट ऑफ कर सकते हैं। कई जगह आप लोग प्रेशर एकदम रिड्यूस नहीं कर सकते, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। बस 2 स्लाइड हो रही क्या करें, आदत से हो गई है। पानी खत्म हो जाता है। हाइड्रो डैम्स में जब शेकिंग आती है तो वाटर रिजर्वेयर ऊपर होते हैं, पावर प्लांट नीचे होते हैं। शेकिंग के टाइम में पाइप बस्ट हो सकते हैं तो प्लांट भी गया और ऊपर भी गया। अगर पानी को ऊपर रोका जा सकता है तो शेकिंग अच्छी हो सकती है। दिस कैन बी डन इन अ सेकंड ओनली। छोटा सा इसके बाद ये साइस्मोग्राफ से, ये देखिए वॉल गिरने के बाद पानी रह जाता है पाइप में, फिर भी रह जाता है। साइस्मोग्राफ जो हम यूज करते हैं, आजकल हमारे हाइड्रो डैम्स में वार्निंग सिस्टम लगाए जा रहे हैं पानी रिलीज करने में फ्लड के नाम पे। मैंने उनको लिखा है कि इसी सिस्टम में आप लोग अर्थक्वेक को भी हम इसी रेट्स में कर देंगे, आप इंक्लूड कीजिए, ताकि अर्थक्वेक का भी कॉन्सेप्ट ही नहीं है, उनको कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं। इसी सिस्टम में हम लोग अर्थक्वेक भी देंगे। और हमारी इस टेक्नोलॉजी ने पिछले 12 साल में 26 कंट्री में हम लोग काम कर रहे हैं, अभी तक फॉल्स अलार्म नहीं दिया है, डॉक्यूमेंटेड है। यूनाइटेड नेशंस की इसी को नहीं दिया। Goel sir, please conclude. Yes, right. This is system हरियाणा गवर्नमेंट में हमने ऐसे इंस्टॉल किया है। ये हमारी 5 इंटरनेशनल लैब्स और इंडिया में SRC चेन्नई इसको टेस्ट कर चुकी है। हरियाणा गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, रिकमेंडेशन है भारत सरकार की।
ये करके यूनाइटेड नेशन के ये स्कूल्स के लिए बस ये देख के इसके लेस्ट आपको थैंक यू कह दूंगा। ये मॉक ड्रिल्स है बच्चों के लिए। स्कूल्स में इस तरह की मॉक ड्रिल्स करवाई जानी चाहिए बच्चों के लिए, कि बहुत जरूरी है। और अर्ली वार्निंग सिस्टम लगा के, और आप लोगों का मैंने इतना कीमती समय लिया। बासल सिटी का गैस प्रोजेक्ट है, ये पूरा बासल सिटी का जो पूरा सिटी नेटवर्क गैस सप्लाई है वो पूरा हम मॉनिटर करते हैं। इसमें हम हाई प्रेशर से मीडियम प्रेशर और मीडियम से लो प्रेशर पे इसको कट करते हैं। थैंक यू वेरी मच सो मच। मैंने एक दिन बहुत देखा कि हमारे बहुत ये थ्रेट आ रही है कि नॉर्दर्न इंडिया में बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है। हमारे सरकार कह रही है, एनडीए में कह रही है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस कह रही है, और सब कह रहे हैं। मैं हरियाणवी में एक बात कहना चाहूँगा, हरियाणा से बिलोंग। हरियाणा में कहते हैं ताऊ ताऊ तेरी खाट तेरे बिलाऊ। ताऊ ने मारेगा पंजा और ताऊ बजेगा ढंजा। सब जानते ही होंगे, थोड़ा बहुत हंस लीजिए आप लोग। इसका मतलब क्या है कि हमारे ऊपर, हमारी खाट के नीचे, हमारी चारपाई के नीचे इतना बड़ा खतरा है, वो कब आपको निगल जाएगा आपको मालूम नहीं है। हम उसके लिए कितना तैयार हैं। तो मैंने बहुत सर्च किया, मैंने अर्थक्वेक का सर्च किया कि हम लोग अर्ली वार्निंग पे क्या कर रहे हैं। फ्लड की वार्निंग हमारे पास अच्छी है, साइक्लोन की वार्निंग है, जितनी भी अर्ली वार्निंग है उसके लिए हमें सफिशिएंट टाइम मिलता है। लेकिन अर्थक्वेक ऐसी चीज है जिसमें जो अर्ली वार्निंग मिलती है सिर्फ सेकेंड्स की मिलती है, और उसमें हमारे देश में क्या काम हो रहा है वो मैंने एक्सप्लोर किया। पार्लियामेंट में मैंने बहस को देखा, डिस्कशन में देखा। पार्लियामेंट में सिर्फ एक आईआईटी रुड़की के प्रोजेक्ट की बात होती है कि आईआईटी रुड़की एक ऐसा सिस्टम डेवलप कर रही है उत्तराखंड में, इसके अलावा उनके पास भी कुछ कहने के लिए नहीं है। हमारे पास देश में अगर अर्थक्वेक आ जाए तो उसकी अर्ली वार्निंग और हम अपने लोगों को कैसे बचा पाएं, इसके लिए कोई ऑप्शंस नहीं है। मैंने फिर और रिसर्च किया, मैंने देखा कि वर्ल्ड में 4 टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती है इस टाइप। हम लोग रीजनल अर्थक्वेक वार्निंग सिस्टम पे काम कर रहे हैं, आईआईटी जो रुड़की जो काम कर रही है। मैं उत्तराखंड गया लास्ट ईयर, मैंने ऑफिसर से पूछा, आईआईटी रुड़की विजिट किया, और समझ में ही आया निचोड़ देसी आदमी के तौर पे, भाई ये जो आईआईटी रुड़की जिस सिस्टम पे काम कर रही है इसको उत्तराखंड को तो कोई फायदा नहीं होने वाला। उस सिस्टम से दिल्ली को फायदा हो सकता है, अमृतसर को फायदा हो सकता है, चंडीगढ़ को फायदा हो सकता है, लखनऊ को फायदा हो सकता है, लेकिन उत्तराखंड को नहीं हो सकता, क्योंकि उस सिस्टम को अर्ली वार्निंग रिलीज करने के लिए 10 से 15 सेकंड लगेंगे, और 10 से 15 सेकंड में पूरा उत्तराखंड हिल जाएगा, खत्म हो जाएगा। उसके बाद उत्तराखंड सत्ते में है। मैंने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी कि प्रधानमंत्री जी, मुझे एक बड़ी सौभाग्य है उनसे मिलने का, जब वो प्रधानमंत्री नहीं मिले थे तो मैंने उनको चिट्ठी लिखी, प्रधानमंत्री जी आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप एनडीएमए के चेयरमैन भी हैं, और लाखों लोगों के मरने का खतरा है, तो हमारा देश, हमारी सरकार क्या कर रही है। मैं बधाई देना चाहूंगा प्रधानमंत्री जी, उन्होंने तुरंत एक्शन लिया, और एक सेकंड अल्टरनेट टेक्नोलॉजी पे काम करना शुरू हुआ। और मुझे खुशी है कि आज जिस टेक्नोलॉजी को मैंने आइडेंटिफाई किया उसको हरियाणा सरकार ने मान्यता दी, और भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने मंत्रालय देते हुए अपने इंडियन अपने इसको प्रोक्योर करके अपनी यूनिट्स पे लगाने जा रही है पूरे देश में। और तेलंगाना गवर्नमेंट ने भी डिसीजन ले लिया है कि इसको हर क्रिटिकल इंस्टॉलेशन पे इसको लगा दिया जाए। अर्थक्वेक बेसिकली क्या है, थोड़ा सा मैं भूमिका आपके सामने बताई। हम लोग अर्थक्वेक को अर्थक्वेक के नाम से जानते हैं, मुझे भी इसको समझने में थोड़ा सा समय लगा। जब अर्थक्वेक होता है तो 2 टाइप की वेव इकट्ठी पैदा होती है, प्राइमरी वेव और सेकेंडरी वेव। प्राइमरी वेव्स वो वेव्स हैं जो हमारे जानवर फील करते हैं, हम लोग जैसे कहते हैं, और सेकेंडरी वो वेव्स हैं जो हम लोग फील करते हैं। हमारे देश में अभी सेकेंडरी सिस्टम पे, सेकेंडरी वेव्स पे ही काम होता है, चाहे हमारे न्यूक्लियर पावर स्टेशंस हैं। हम लोग वेव्स की रिकॉर्डिंग तो देख रहे हैं कि हाँ वेव्स आ रही हैं, पर वो कितनी इंटेंसिटी की आ रही है, कितने मैग्नीट्यूड का, वी डोंट नो। आई विल टेल यू नाउ,
I'll tell you in my this presentation. हमें नहीं मालूम है, आप लोग गैस सेक्टर के, ऑयल सेक्टर के, केमिकल सेक्टर के बहुत बुद्धिजीवी लोग यहाँ बैठे हैं, वहाँ इसकी सबसे ज्यादा नेसेसिटी है, लेकिन आप लोग किस तरह उस अर्थक्वेक से बचने के लिए क्या मेथोडोलॉजी, क्या टेक्नोलॉजी आप अडॉप्ट कर चुके हैं, मैं इसके बारे में ज्यादा नहीं जानता, लेकिन हाँ मुझे CMD इंडियन ऑयल से मिलने का मौका मिला, CMD ऑयल इंडिया से मिलने का मौका मिला। CMD इंडियन ऑयल ने तो सिर्फ ये कहा कि हमारे पिछले 100 साल में, 150 साल में हमारे रिफाइनरीज में कोई इफेक्ट इसका नहीं पड़ा। तो क्या हम लोग वेट करेंगे कि हमारी रिफाइनरीज में इसका इफेक्ट पड़े? हम लोग कोलैप्स होने के बाद क्यों सोचते हैं, डिजास्टर के बाद क्यों सोचते हैं, डिजास्टर से पहले क्यों नहीं सोचते? हमारे लाखों करोड़ों रुपया हमारा लगा हुआ है, हमारी इन्वेस्टमेंट पब्लिक की लगी हुई है, हम लोग इतने प्रिपेयर क्यों नहीं होते अगर थोड़ा कंट्रीब्यूट करके उस डिजास्टर से बचा सके? आज हमारे यहाँ अभी लास्ट वीक में सोनीपत से 3 एपिक सेंटर, 3 अर्थक्वेक बने छोटे छोटे। 2 दिन पहले इजराइल में 3.5 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया, तो वहां की मिलिट्री क्या, सरकार क्या, डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी क्या, सबने इमरजेंसी मीटिंग करके एक्शन लेना शुरू कर दिया कि उनको क्या करना है। और हमारे सोनीपत में, NCR रीजन में 3 अर्थक्वेक अभी आए हैं लास्ट वीक में, अभी सब सो गए, दे आर वेटिंग कि किस दिन बड़ा अर्थक्वेक आए, 10-20 हजार लोग मरे और वो एक्स ग्रेसिया ग्रांट रिलीज कर सके। दिस इज अ वेरी सीरियस इशू। और मैं उस पॉलिटिकल सिस्टम को छोड़ के आप लोगों की जमात में आया हूं और मैं उसमें जाना भी नहीं चाहता। आई विल फाइट फॉर मैग्नीट्यूड 4 अर्थक्वेक 20 TNT एक्सप्लोसिव्स की एनर्जी रिलीज करता है और हर मैग्नीट्यूड उसको 32 टाइम्स इंक्रीज कर देता है। 9 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक 25,000 न्यूक्लियर पावर बम्स की एनर्जी रिलीज करता है। और आपकी सरकार, हम लोग कह रहे हैं, भारत सरकार कह रही है कि 8 और 8 से ऊपर का मैग्नीट्यूड कभी भी आ सकता है दिल्ली में। तो क्या जो हमारे रूल बना रहे हैं, क्या उनके बच्चे नहीं मरेंगे? दुनिया तो मरेगी जिस दिन हमारे ऑफिसर ये सोच लेंगे कि कल हमारे भी बच्चे इसमें आ सकते हैं, तो उतना सीरियसली उस पर काम कर सकेंगे। मैंने जब पहली बार हरियाणा सेक्रेटरीट में इस टेक्नोलॉजी को लगाया तो मीडिया ने मुझे पकड़ लिया, अरे गोयल साहब यहाँ लगा दिया, जनता का क्या होगा? ऑफिसर्स को तो आपने लगा दिया, सरकार ने लगा दिया, जनता का क्या होगा? तो मैंने उनको सिर्फ एक ही बात कही, भैया जनता और बीच के बीच में ये ब्यूरोक्रेसी और जो सिस्टम हमारा है, यही आपको रेस्क्यू रिलीफ देने वाला है। इसलिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स हैं, इनकी बिल्डिंग में अर्ली वार्निंग सिस्टम लगे होने चाहिए, ताकि ये सिक्योर होंगे तो आपको सिक्योर कर सकें। कोई मीडिया नेगेटिव नहीं है, कोई नेगेटिव नहीं हुआ। जब से मैं इस मिशन को पकड़ा है पिछले 2.5-3 साल में, मैं शुक्रिया करता हूँ इंडियन मीडिया का, इन्होंने पूरी अच्छी तरह इस मिशन का साथ दिया है। और बात बड़ी खुशी से कह रहा हूँ कि आज जब से गृह मंत्रालय ने इसको प्रोक्योर किया है, NDRF ने इसको प्रोक्योर किया है, ये मेरी पहली प्रेजेंटेशन आपके सामने है। आप ये देखें, थोड़ा सा पहले हमारी अर्थ ऐसे थी, जब कहते हैं कि इंडिया का जो क्रिएशन हुआ और हिमालय का जो क्रिएशन हुआ, इस कंप्रेशन से हिमालय का क्रिएशन हुआ। और इसी प्रेशर से ऐसा कहा जाता है कि इस देश में जितने हिल्स हैं, माउंटेन्स हैं, लेक्स हैं, रिवर्स हैं, वहाँ आपको फॉल्ट लाइंस मिलेंगी। हम आज भी अपने देश में साइस्मिक जोनिंग के हिसाब से जानते हैं, और ये कहते हैं कि हमारा एरिया तो इस साइस्मिक जोन में नहीं आता। तो मैं उनसे पूछता हूँ, भैया फिर लातूर कैसे हुआ? लातूर जब हुआ वो साइस्मिक जोन 1 में था, और उसके बाद हमारे जनाब सरकार ने साइस्मिक जोन को इंडिया के मैप से ही खत्म कर दिया, लेकिन मर गए लोग जो मर गए। इसलिए हमें साइस्मिक जोनिंग के हिसाब को छोड़ के हमें अपनी प्रिपेयरनेस के हिसाब से चलना होगा। मैं बहुत जल्दी अब इसको कंक्लूड करूंगा। ये जो इंडियन प्लेट है,
ये बहुत शॉर्ट में जस्ट एक थ्योरी बनाने के लिए मैं दिखा रहा हूँ। ये हिमालय यूरेशिया प्लेट को 46 mm हर साल पीछे धका रही है, जिससे हमारे यहाँ अर्थक्वेक बहुत फ्रीक्वेंटली अब और आने लगेंगे, क्योंकि बहुत प्रेशर बिल्डअप हो गया है। आप देखें पिछले 150 साल में इस एरिया में 6 से ज़्यादा मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक आए हैं। ये जबलपुर है, गुजरात है, कोयना है एंड लातूर है। अभी जो हम लोग देख रहे हैं कि बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है, बहुत बड़ा अर्थक्वेक आने वाला है। इसको सेंट्रल सेस्मिक गैप बोलते हैं। ये लास्ट अर्थक्वेक 1803 में आया, करीबन 215 साल से ऊपर हो गए। यहाँ बहुत स्ट्रेस बिल्डअप हो गया। कश्मीर में भी एक ऐसी जगह है, नॉर्थ ईस्ट में भी एक ऐसी जगह है, लेकिन दिल्ली को जो इम्पैक्ट करेगा वो ये करने वाला है, ऐसा हमारे साइंटिस्ट मानते हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ, यहाँ से हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारे दिल्ली एनसीआर के चारों तरफ मुरादाबाद फॉल्ट लाइन्स है, सोना फॉल्ट लाइन है, देयर सो मेनी फॉल्ट लाइन्स। और साइस्मिक एक्टिविटी पिछले कुछ साल 2 साल में कुछ ज़्यादा बढ़ गई है। और लोग मुझे कहते हैं गोयल साहब जब से इस भूकंप वाले काम में लगे हो, रोज धक्के ला रहे हो आप। लेकिन खतरा वो है कि कितना हम लोगों में साइस्मिक एक्टिविटी बढ़ रही है और हम लोगों को इसके लिए प्रिपेयर हो जाए। हम लोग अर्थक्वेक को मैग्नीट्यूड के हिसाब से जानते हैं। अर्थक्वेक का अगर मैग्नीट्यूड अफगानिस्तान में अर्थक्वेक का सेंटर है और वो मैग्नीट्यूड 7 है और शेकिंग दिल्ली में भी हुई है, तो मैग्नीट्यूड यहाँ भी 7 काउंट होगा। लेकिन इंटेंसिटी वहाँ 8-9 हो सकती है, यहाँ आते आते इंटेंसिटी कम हो जाएगी। तो हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो मैग्नीट्यूड पे काम नहीं करती, वो इंटेंसिटी पे काम करती है। और वो ये देखती है जैसे ही अर्थक्वेक की प्राइमरी वेव उसको टच करेगी, वो देखेगा कि अर्थक्वेक की इंटेंसिटी इस पर्टिकुलर प्लेस पे कितनी आ रही है। अगर इंटेंसिटी 5 + 6, तो 6 के बाद का अर्थक्वेक खतरनाक होता है। यू टेक ऑटोमेटिक एक्शंस। आप अर्थक्वेक की बात से आप करें, अगर कोई खतरनाक अर्थक्वेक है, वो स्टेट की इकोनॉमी के साथ साथ पूरे देश की जीडीपी को इफेक्ट करता है। ये मैंने भुज अर्थक्वेक का एक हल्का सा डाटा आपको दिया है। इससे पूरे हमारे देश की जीडीपी पे 1% का इफेक्ट पड़ा था। गुजरात की जो स्टेट इकोनॉमी थी 40% कोलैप्स हो गई थी। और जहां तक लिटरेसी रेट है, जो उस स्टेट का जो उस समय बहुत लीड कर रहा था, साउथ इंडिया में सबसे डाउन पे आ गया। और जो इकोनॉमिक जो तबाही, जो रेवेन्यू का लॉस हुआ, वो अलग है। आप इस टाइप की टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करके एटलीस्ट जो ये लॉस हो रहा है, इससे जल्दी रिकवर कर सकते हो, आप इसको मिनिमाइज कर सकते हो। आप इसको पूरा कंट्रोल नहीं कर सकते, बट यू कैन कंट्रोल इट। अब आपको जो मैं दिखाने जा रहा हूं, आज हमारे यहाँ जो इंडिया में टेक्नोलॉजीज हैं, तो हमारे सेंसर्स है, साइस्मोग्राफ्स है, IMD है, सब है। हम सब ये रिकॉर्ड कर लेते हैं कि वेव आ रही है। हमें ये नहीं मालूम कितना अर्थक्वेक आने वाला है, क्या इंटेंसिटी है। ये सेकेंडरी वेव आ गई। जब दिल्ली मेट्रो अफगानिस्तान से अर्थक्वेक आया, तो दिल्ली मेट्रो ने क्लेम किया बहुत बड़ा कि वी स्टॉप द मेट्रो इन रियल टाइम्स। मैंने एनडीएमए की मीटिंग में चैलेंज किया, CSR के लोग अवेलेबल थे कि जनाब आप अपना डाटा देखिए। उन्होंने अगर मेट्रो को अर्थक्वेक के बाद रोका, एडमिटेड, तो उसका क्या फायदा है। हमें जो अर्ली वार्निंग सिस्टम लगाने हैं वो पहले रोकने के लिए लगाए। उन्होंने इतना सेकंड्स का डाटा मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी की साइट पे डाला। मैंने स्टडी किया, उतनी देर में वेव दिल्ली पहुंच ही नहीं सकती, तो वो रोका देगी। उन्होंने माना उस बात को। तो आज हमारे यहाँ जो सिस्टम है, यहाँ जैसे वेव्स आती है एक सर्टेन थ्रेशोल्ड लेवल में उन्होंने प्रिवेलेंट किया हुआ है, लेकिन उस थ्रेशोल्ड लेवल पे भी उनको नहीं पता कितनी इंटेंसिटी आ रही है, कितना मैग्नीट्यूड आ रहा है। थ्रेशोल्ड लेवल टच किया, ट्रिगर कर गया। उसके बाद अगर माइल्ड अर्थक्वेक है तो हम उसको फॉल्स अलार्म कहेंगे। और लेकिन हमारे अफसर कहते हैं अरे साहब रुक तो गया, बढ़िया है, क्योंकि हम अर्थक्वेक फ्रीक्वेंटली नहीं है, उनकी बात भी जायज है। लेकिन इन केस हमारे फॉल्स अलार्मिंग से पैनिक क्यों होता है। कल आज मेट्रो के लोग हमें बहुत कोऑपरेट करते हैं कि अर्थक्वेक है, चलो ठीक है, 4 बारी होगा, 5 दफा होगा, 6 दफा होगा, फिर कहेंगे यार पिछली बार तो ऐसा हुआ था, छोड़ो आराम से बैठो, आराम से क्या करना है। हम लोग लीनियंट। सो वी हैव टू बी परफेक्ट इन रिलीजिंग वार्निंग, दैट इज इम्पोर्टेंट।
सब जो रीजनल अर्थक्वेक वार्निंग की मैंने बात की कि वो 10 से 12 सेकंड क्यों लेता है, मैं बस जल्दी अब इसको कंक्लूड करूंगा। ये अर्थक्वेक यहाँ से एपिक सेंटर बना, ये देखिए सेंसर्स सेंस करके कंट्रोल रूम को भेजते हैं, कंट्रोल रूम से फिर आगे वार्निंग डिस्ट्रीब्यूट होती है डिफरेंट लोकेशंस पे। इस सिस्टम से दिल्ली को 70 सेकंड पहले वार्निंग मिल सकती है मैक्सिमम, लेकिन इस प्रोसेस में इनको 8 से 12 सेकंड लगते हैं कैलकुलेशन करने में। तो मैंने कहा ये दूर के सिटीज के लिए वार्निंग सिस्टम बहुत बढ़िया है, लेकिन जहां एपिक सेंटर है उसके नजदीक इसका कोई फायदा नहीं है। और बाकायदा IIT रुड़की ने रिटर्न में उत्तराखंड गवर्नमेंट को दिया है कि मेरा सिस्टम 60 किलोमीटर के एरिया में ब्लैंक जोन है, तो 60 किलोमीटर का एरिया खत्म हो जाएगा। We have the only other option, on-site system. On-site system का ये आपका फॉर्मूला है, आप देखिए। एपिक सेंटर हुआ, सॉरी रीजनल दिखा रहा है। ऑन साइट सिस्टम इन सिटीज में लगे हुए हैं। ये डायरेक्ट जो वेव्स क्रिएट होती है सिटीज में पहुंचती है, वहां पे जो इंस्टॉल सिस्टम है ऑन साइट सिस्टम, वो पी वेव पे कैलकुलेशन करते हैं कि अर्थक्वेक की इंटेंसिटी कितनी आ रही है, वो मैग्नीट्यूड पे नहीं जा रही, तो उस पर्टिकुलर रीजन में जो इंटेंसिटी होगी उस हिसाब से वो उसको ट्रिगर करेंगे और जो सेफ्टी मेजर्स लेना होगा। मैंने आपको बताया कि हमने चमोली अर्थक्वेक पे स्टडी किया, मैं जस्ट आपके नॉलेज के लिए बहुत जरूरी है इसलिए बता रहा हूँ। चमोली का दिल्ली से एरिया डिस्टेंस 281 किलोमीटर था, उत्तरकाशी 21 किलोमीटर और देहरादून 81 किलोमीटर। उत्तरकाशी में पी वेव 4 सेकंड में पहुंच गई। अनिल कुमार जी भी NIDM से यहाँ बैठे हैं, प्रिविलेज है उनके सामने बता पा रहा हूँ। देहरादून से 14 सेकंड में पी वेव पहुंच गई और दिल्ली में 43 सेकंड में। अगर वो ऑन साइड रीजनल सिस्टम यहाँ पे हो तो ये दोनों जगह बेकार है, तो उत्तरकाशी और देहरादून तो तबाह हो गए। एंड वी हैव वेरी लेस टाइम फॉर दिल्ली। दिल्ली में फिर भी हमारे पास टाइम है, पी वेव पहुंच गई। उत्तरकाशी में 6 सेकंड में सेकेंडरी वेव पहुंच गई, यहाँ पे रीजनल सिस्टम कोई काम नहीं करेगा। देहरादून में 23 सेकंड में पहुंचेगी तो वहां पर बहुत कम टाइम मिलेगा। दिल्ली को 80 सेकंड्स की अर्ली वार्निंग सेकेंडरी वेव की मिल सकती है, लेकिन कैलकुलेशन टाइम को अगर लगाएं तो रीजनल से हम लोग 70 सेकंड पहले दिल्ली को वार्निंग दे सकते हैं, और ऑन साइट सिस्टम है तो ये करीबन 38 सेकंड्स पहले। अब हम लोग ये भी कहते हैं कि सेकंड्स में क्या होगा, हमें तो घंटे चाहिए। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, मुझे जब शुरू में आया तो ये बहुत बढ़िया, सेकंड्स में क्या होगा। मैंने उनको कहा कि अगर ऑन साइट सिस्टम आपकी बिल्डिंग में, आप यहाँ भी बैठे हैं अभी, आप लिख लीजिए और अर्थक्वेक आ गया, पहले तो आप शेकिंग आएगी, प्राइमरी वेव का आपको मालूम ही नहीं है, शेकिंग आएगी तो आप भाई साहब से पूछेंगे अर्थक्वेक है क्या, फिर इनसे पूछेंगे है, तब तक ओह शेकिंग बढ़ गई, नाउ यू वांट टू रश, यू वांट टू रन। अगर इंटेंसिटी ज्यादा होगी आप यहाँ से चल भी नहीं सकते, इस गेट तक नहीं पहुंच सकते। अगर ऑन साइट सिस्टम इस बिल्डिंग में है और आपको पी वेव का अलार्म मिलता है तो नो व्हाट अर्थक्वेक इज कमिंग, व्हाट इंटेंसिटी इज कमिंग, यू कैन इमीडिएटली रश एंड यू वुड रिसीव पोजीशंस। और ये जो सोचने का 15-20 सेकंड का आपका टाइम है ना, एक तो वो बचा देगा। एक जो अर्ली वार्निंग आपको मिलती है वो भी मिलेगा, अगर बिल्डिंग गिरती भी है तो उसको भी गिरने में टाइम लगेगा, सो देयर लॉट ऑफ टाइम, यू कैन सेव योरसेल्व्स। इस हिसाब से कहा तो 1 सेकंड में वार्निंग का क्या मैं पर्पस बता रहा हूँ। सिन्हा साहब आपने मेरा प्रेजेंटेशन किया बिहार डिजास्टर में, 1 सेकंड के क्यों इंपॉर्टेंस है। मैंने कहा इस बिल्डिंग कोलैप्स हो गई, आप लोग गिर गए, सब लोग दब गए बिल्डिंग में और बिल्डिंग ने आग पकड़ ली, तो जो मरना है बिल्डिंग कोलैप्स होने से मर जाएंगे, हम नहीं कुछ कर सकते, लेकिन जो मलबे में दब गए हैं अगर बिल्डिंग ने आग पकड़ ली तो तंदूर की तरह भुन जाएंगे।
और ये सिस्टम वहां पे है तो बिजली, पानी, गैस सबको बंद कर चुका होगा। उस केस में आपको कम से कम फायर बिल्डिंग में नहीं लगेगी और आपके लोगों को रेस्क्यू रिलीफ बचा सकते हैं। दैट मैक्सिमम वी कैन डू इन 1 सेकंड। This is how the P system and my system works. Just I just show you. बहुत जल्दी कंट्रोल कर दूंगा इसको। Yeah, this is my master detector. This is the technology which I am just explaining, which I have now with the government of India. This is a building, for example. We install our system in the concrete pillar on the basement or first floor. Then indoor alarms and shut-off alarms. This is a city. This is public soil installed. Then we get us outside the city. ये भूकंप की फॉल्ट लाइन, यहाँ केंद्र बना अर्थक्वेक का। आप ये देखें, ये अर्थक्वेक हुआ। येलो इज पी वेव, रेड इज सेकेंडरी वेव। प्राइमरी वेव की स्पीड 6 से 8 किलोमीटर पर सेकंड होती है और सेकेंडरी वेव 3 to 5 किलोमीटर पर सेकंड। जितना डिस्टेंस ज़्यादा होगा एपिक सेंटर का, आपको अर्ली वार्निंग ज़्यादा मिलेगी और नज़दीक होगा तो अर्ली वार्निंग कम मिलेगी। हम लोगों ने अब तक इंडोनेशिया और चिली के अर्थक्वेक में 30 सेकंड पहले वार्निंग दी है सेकेंडरी वेव आने से पहले। दिस इज ऑन रिकॉर्ड। ये पीवेव जैसे सिटी में पहुंचेगा और इंटेंसिटी 6+ जाएगी तो दिस पब्लिक अलार्म बीइंग गिवन सायरन एंड आवर वार्निंग टाइम स्टार्ट्स हियर ओनली। ग्राउंड फ्लोर के लोग बाहर आ सकते हैं और ऊपर वाले ऊपर से पोजीशन ले सकते हैं, वो ऑलरेडी डिफाइन होता है अवेयरनेस प्रोग्राम। यहाँ से लेके अब तक हमने 30 सेकंड पहले इंडोनेशिया चिली में दिया है और अगर हम मेन शेड्यूल की बात करें तो हमारा 55 से 60 सेकंड प्रायर वार्निंग है। चिली के एक स्कूल के अंदर, आप चूंकि सीट्स वाले यहाँ बैठे थे, 600 स्कूल के बच्चे थे जो स्कूल्स में आप लोग काम करते हैं, वहाँ ये अर्ली वार्निंग चिली में लगा हुआ था सेंटिग्रो में हमारा। 30 सेकंड पहले वो वार्निंग मिली, 500 बच्चों की जान बची। हमारे बच्चों में, हमारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में ये बहुत जरूरी है क्योंकि वो हमारा फ्यूचर है। 1 सेकंड्स में आपके जैसे गैस एंड ऑयल के प्रोजेक्ट्स हैं, 1 सेकंड्स में क्या हो सकता है? इसमें हाइड्रो डैम्स हैं, आपके इंडस्ट्रीज हैं, आपकी बहुत डेंजरस गैसेस हैं, अमोनिया है, उनको शट ऑफ कर सकते हैं। कई जगह आप लोग प्रेशर एकदम रिड्यूस नहीं कर सकते, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं। बस 2 स्लाइड क्या करें, आदत से हो गई है। पानी खत्म हो जाता है। हाइड्रो डैम्स में जब शेकिंग आती है तो वाटर रिजर्वियर ऊपर होते हैं, पावर प्लांट नीचे होते हैं। शेकिंग के टाइम में पाइप बस्ट हो सकते हैं तो प्लांट भी गया और ऊपर भी गया। अगर पानी को ऊपर रोका जा सकता है तो शेकिंग अच्छी हो सकती है। दिस कैन बी डन इन ए सेकंड ओनली। छोटा सा इसके बाद ये साइस्मोग्राफ से, ये देखिए वॉल गिरने के बाद पानी रह जाता है पाइप में, फिर भी रह जाता है। साइस्मोग्राफ को जो हम लोग यूज करते हैं, आजकल हमारे हाइड्रो डैम्स में वार्निंग सिस्टम लगाए जा रहे हैं पानी रिलीज करने में फ्लड के नाम पे। मैंने उनको लिखा है कि इसी सिस्टम में आप लोग अर्थक्वेक को भी हम इसी रेट्स में कर देंगे, आप इंक्लूड कीजिए।
ताकि अर्थक्वेक का भी कॉन्सेप्ट ही नहीं है, उनको कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं। इसी सिस्टम में हम लोग अर्थक्वेक भी देंगे। और हमारी इस टेक्नोलॉजी ने पिछले 12 साल में 26 कंट्री में हम लोग काम कर रहे हैं, अभी तक फॉल्स अलार्म नहीं दिया है, डॉक्यूमेंटेड है, यूनाइटेड नेशंस की इसी को नहीं दिया। Goel sir, please conclude. Yes, right. This is system हरियाणा गवर्नमेंट में हमने ऐसे इंस्टॉल किया है। ये हमारी 5 इंटरनेशनल लैब्स और इंडिया में SRC चेन्नई इसको टेस्ट कर चुकी है। हरियाणा गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, रिकमेंडेशन है भारत सरकार की, ये करके यूनाइटेड नेशन ये स्कूल्स के लिए बस ये देख के इसके लेस्ट आपको थैंक यू कह दूँगा। ये मॉक ड्रिल्स है बच्चों के लिए। स्कूल्स में इस तरह की मॉक ड्रिल्स करवाई जानी चाहिए बच्चों के लिए, ये बहुत जरूरी है। और अर्ली वार्निंग सिस्टम लगा के, और आप लोगों का मैंने इतना कीमती समय लिया। बासन सिटी का गैस प्रोजेक्ट है, ये पूरा बासन सिटी का जो पूरा सिटी नेटवर्क गैस सप्लाई है वो पूरा हम मैनेटर करते हैं। इसमें हम हाई प्रेशर से मीडियम प्रेशर और मीडियम से लो प्रेशर पे इसको कट करते हैं। थैंक यू वेरी मच। सो Thank you, Mr. Goel, for a wonderful presentation. I really wish we had time enough for you to complete this. Maybe to be fair to the critical system and for a very critical disaster that is earthquake. And sitting in Delhi, we all know that we are in Zone 4, and we keep saying that Zone 4, your preparedness and planning should be for at least Zone 5. So that the level of complacency, which is usually goes with our nature, is really cut down. So thank you, sir. I think it's very useful. Needs to be really looked into, considered, and then adopted on a wider scale in our country. I can only request, to the organizers that maybe organize at least half a day or one day discussion only on earthquake and earthquake safety, early warning systems, and other measures which can be, because earthquake is something that doesn't come so very often. Shakings come, but somehow big earthquakes have not been very frequently. But whenever it happens, then it happens very dramatically, and it's really catastrophic. So friends, I wouldn't really say anything more. And I think we'll have to cut out kindly. I apologize for that.